नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे चैनल लॉयन द स्पिरिचुअल सीक्रेट में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, जब आपके साथ होने लगे इस प्रकार की कुछ चीज़ें तो आप समझ जाएं कि आपकी आवाज़ आपकी इष्ट देव तक पहुँच रही है। इसके बारे में श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं, आइए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि जब आपके साथ ये होने लगे तो आप समझ जाएं कि आपकी आवाज़ आपके इष्ट देव तक पहुंच रही है। इसके बारे में क्या आप जानते हैं कि दिन के 24 घंटे में एक क्षण ऐसा होता है जब आप विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो उस समय आपकी विनती, आपकी प्रार्थना आपके इष्ट देव तक अवश्य पहुंचती है। इस दौरान जिस भी मनोकामना के लिए आप इष्ट देव को कहते हैं, वे आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण करते हैं। एक ऐसा समय 24 घंटे में ज़रूर आता है जब आपको देव या देवी कृपा अवश्य प्राप्त होती है और जो भी आप बोलते हैं या सोचते हैं वह सच हो जाता है। और कई लोग ऐसा भी कहते हैं कि शायद इस समय आपकी जीभ पर सरस्वती बैठती है। आपने ब्रह्म मुहूर्त के बारे में तो सुना ही होगा। इस समय आप जो भी चाहते हो वह पूरा करवा सकते हो। इस समय अगर आप पूजा पाठ करते हो तो एक ऐसा समय आता है जब आपकी आवाज़ आपके इष्ट देव तक पहुंचती है। जैसे कि आप रोज़ाना पूजा कर रहे हैं लेकिन आपका मन नहीं है, फिर भी आप पूजा कर रहे हैं और आप दीपक जला देते हैं, मंत्र जाप कर लेते हैं और आपके जीवन में एक ना एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब आप आसन पर बैठते हैं और आपके सामने आपके इष्ट देव की तस्वीर या मूर्ति होती है, तो आप भाव विभोर हो जाते हैं और ऐसे में आपकी आँखों से आंसू टपकने लगते हैं और आपको उबासी आना शुरू हो जाती है और आप अपने आंसुओं को रोक नहीं पाते। इस समय आपके दिमाग में जो भी विचार आते हैं वो शून्य हो जाते हैं और आप एकाग्र हो जाते हो। इस समय आपको अपने आसपास कोई भी वस्तु, कोई भी चीज़ दिखाई नहीं देती, आपको कुछ सुनाई नहीं देता। आप ध्यान की स्थिति में चले जाते हैं। आप पूर्ण ध्यान इस समय आपके इष्ट देव की तरफ लगा देते हैं। इस समय आप जो भी बोलते हैं वह ऐसे निकलता है जैसे आपकी आत्मा की आवाज़ हो और जब आपकी आवाज़ आपके दिल से निकलती है तो आपकी आवाज़ आपके इष्ट देव तक अवश्य ही पहुंचती है। यह समय सबसे सर्वोत्तम समय माना जाता है जब आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है और आप सीधे आपके इष्ट देव से जुड़ जाते हैं और इष्ट देव आपकी आवाज़ सुनते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब आपकी आवाज़ आपके मन से निकलती है तो वाणी हमेशा ही सत्य होती है। यह एक ऐसा समय होता है जब परमात्मा से सीधे आप जुड़ते हैं। कई बार लोग हनुमान चालीसा का पाठ करते होंगे, कई लोग दुर्गा चालीसा का पाठ करते होंगे और एक समय ऐसा अवश्य ही आता होगा जब आपकी मनोकामना, आपकी आवाज़ आपके इष्ट देव तक पहुंच रही हो। तो अगर आप भी जानना चाहते थे कि यह कौन सा समय होता है कि जब आप पूजा कर रहे हों या आपकी जो मनोकामना हो वह पूर्ण हो जाए, तो अब आप समझ ही गए होंगे कि यह समय कौन सा होता है जिस समय आप जो भी आराधना करते हैं, जो भी पूजा करते हैं या अपने इष्ट देव से आप जो भी मांगते हैं तो वह पूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस समय आप सीधे अपने इष्ट देव से जुड़ते हैं। आपकी आवाज़ सीधे आपके इष्ट देव तक पहुंचती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस समय आप पूर्ण ध्यान की अवस्था में पहुंच जाते हैं और जो भी आवाज़ निकलती है वह सीधे आपके हृदय से निकलती है और हृदय से निकली हुई आवाज़ इष्ट देव तक या आप जिनकी भी पूजा कर रहे हैं उन तक पहुंचती ही पहुंचती है। इसमें किसी भी प्रकार की शंका वाली कोई भी बात नहीं है। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
साथ ही इस जानकारी को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।